अब आप अपने मोबाइल, लैपटॉप और हर तरह की इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस को घर बैठे खुद रिपेयर कर सकते हैं। ऐसे तो नहीं होता है। ऐसा बिल्कुल होता है, क्योंकि एक ऐसी वेबसाइट है जहां आपको फ्री गाइड मिलती है, स्टेप बाय स्टेप फोटो और वीडियो के साथ। चाहे बैटरी रिप्लेस करनी हो, स्क्रीन चेंज करनी हो या कोई और प्रॉब्लम हो, हर तरह का सोल्यूशन अवेलेबल है। जिस भी डिवाइस को आपने रिपेयर करना हो, बस आपने उस डिवाइस पे क्लिक करना है, आपके सामने मुकम्मल डिटेल शो हो जाएगी कि आप इसे कैसे रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपको इसका लिंक चाहिए हो तो मुझे कमेंट्स में बता देना, लेकिन उससे पहले आपने इस वीडियो को लाइक और मुझे फॉलो जरूर कर लेना है।